आप सभी लोगों को प्यार भरा नमस्कार। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने जीवन में कुछ बेहतरीन ज़रूर कर रहे होंगे। और मैं स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का द स्लाइड शो के इस नए एपिसोड में। आज के इस एपिसोड में मैं अनबॉक्सिंग, रिव्यू और साउंड टेस्ट करने जा रहा हूँ एफएनडी के 2.1 स्पीकर्स, जिसका मॉडल नेम है A110। तो चलिए बिना समय व्यर्थ किए शुरू करते हैं। एफएनडी के 2.1 स्पीकर्स मुझे फ्लिपकार्ट पर ₹1850 के अराउंड मिल गए थे, जो मैंने 6 जून को बाई किया था। आज 23 जून है और मैंने चेक किया तो स्पीकर्स ₹1730 के अराउंड फ्लिपकार्ट पर मिल रहे हैं और अमेजन पर भी सेम प्राइस है। मैंने बाई लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, अगर आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। तो स्पीकर्स काफ़ी अच्छी तरह वेल पैक्ड थे। बॉक्स में आपको 2 सैटेलाइट स्पीकर्स, एक सबवूफर, मैनुअल गाइड और एक RCA to 3.5 केबल मिल जाती है, जिसकी हेल्प से आप मोबाइल, पीसी, लैपटॉप या डीवीडी प्लेयर इस स्पीकर्स के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। बास एंड वॉल्यूम कंट्रोलर्स और इनपुट और आउटपुट पोर्ट्स आपको सबवूफर के बॉडी में राइट साइड पे मिल जाएंगे। सैटेलाइट स्पीकर्स को सबवूफर के साथ कनेक्ट करना बहुत ही ईजी है। सैटेलाइट स्पीकर्स को आउटपुट पोर्ट्स के साथ और RCA to 3.5 केबल को इनपुट पोर्ट के साथ कनेक्ट कीजिए। पर सैटेलाइट स्पीकर की आउटपुट 11 वॉट और सबवूफर की आउटपुट 13 वॉट है। स्पीकर्स की बिल्ड क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी। सैटेलाइट स्पीकर्स की बॉडी प्लास्टिक की है और बेस में सर्कुलर पैडिंग दी गई है। आई बिलीव टेबल पे स्पीकर्स ज़्यादा वाइब्रेट न करे, शायद इसलिए दी गई है। सबवूफर्स की बॉडी वुड की है और इसके भी बेस में एजेस पर छोटे सर्कुलर पैडिंग लगे हुए हैं। स्पीकर्स के फ्रंट में मेटल ग्रिल्स भी बहुत अच्छी क्वालिटी की लगी मुझे और केबल क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी। चलिए दोस्तों, अब स्पीकर्स का साउंड टेस्ट भी कर लेते हैं। साउंड टेस्ट को मैंने 4 पार्ट्स में डिवाइड किया, जिसमें फर्स्ट 3 पार्ट्स में मैं हिप हॉप ट्रैक, रॉक ट्रैक और सॉफ्ट ट्रैक प्ले करूंगा स्पीकर्स पर 50% और 100% बेस और वॉल्यूम पर। उसके बाद मैं एफएनडी 2.1 स्पीकर्स का साउंड कंपैरिजन करूंगा मेरे पुराने सोनी के 2.1 स्पीकर्स के साथ, जो शायद मैंने 4 या 5 हज़ार के बीच में लिए थे। ये एक जायज़ कंपैरिजन तो नहीं होगा, पर इससे आपको काफ़ी अच्छा आइडिया लग जाएगा कितना साउंड क्वालिटी डिफरेंस है दोनों स्पीकर्स में। वीडियो के एंड में मैं आपको अपना रिव्यू दूंगा एफएनडी 2.1 स्पीकर्स के बारे में, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बनी रहिएगा। तो चलिए साउंड टेस्ट को शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों, साउंड टेस्ट यही ख़त्म होता है और मैं आशा करता हूँ आप लोग ये आइडिया लगा पाए होंगे कि साउंड क्वालिटी कैसी है इन स्पीकर्स की। इस वीडियो को आगे लेके चलते हैं और स्पीकर्स का रिव्यू कर लेते हैं। तो इन स्पीकर्स के बारे में जो बातें मुझे अच्छी लगी, पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। स्पीकर्स की बिल्ड क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी, इसका यूनिक डिज़ाइन मुझे बहुत पसंद आया। केबल क्वालिटी बहुत अच्छी लगी मुझे और लेंथ भी काफ़ी अच्छी दी गई है। डेडिकेटेड कंट्रोलर्स बेस और वॉल्यूम कंट्रोल के लिए दिए गए हैं, जो एक बहुत अच्छी बात है। स्पीकर्स काफ़ी लाउड हैं और बेस भी काफ़ी अच्छा लगा मुझे स्पीकर्स में। चलिए दोस्तों, स्पीकर से जुड़ी बातें जो मुझे अच्छी नहीं लगी उन पर भी बात कर लेते हैं। पहला पॉइंट, बेस और वॉल्यूम नॉब्स पर मार्किंग्स नहीं है इन स्पीकर्स में। ये मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है और मुझे ऐसा लगता है कि नॉब्स पर मार्किंग्स होनी चाहिए। इस लिसनर्स को ये पता लग पाता है कि उसके स्पीकर्स के बेस और वॉल्यूम किस लेवल्स पर चल रहे हैं। सेकेंड पॉइंट, 100% बेस और वॉल्यूम पर मुझे साउंड में थोड़ा डिस्टॉर्शन फील हुआ। थर्ड पॉइंट है स्पीकर्स की साउंड क्लैरिटी, जो मुझे थोड़ी वीक लगी एफएनडी के केस में। इसका पता मुझे तब चला जब मैंने एफएनडी के स्पीकर्स को सोनी के साथ कंपेयर किया। सोनी की साउंड क्लैरिटी बहुत ही अच्छी है एफएनडी के मुकाबले, पर हाँ, एफएनडी की साउंड लाउडनेस ज़्यादा है सोनी के मुकाबले। पर मैं इस कंपैरिजन को वैलिड नहीं मानूंगा क्योंकि प्राइस डिफरेंस बहुत ज़्यादा है। राइट नाउ सोनी के 2.1 स्पीकर्स 7,000 के करीब मार्केट में मिल रहे हैं और एफएनडी के ये स्पीकर्स सिर्फ 1850 रुपये के हैं। फिर भी मुझे ऐसा लगता है एफएनडी ने सोनी के स्पीकर्स को कड़ी टक्कर दी और ओवरऑल मैं एफएनडी के स्पीकर्स को यहाँ विनर मानूंगा। अगर आप एक कैजुअल लिसनर हैं और बेस्ट बजट 2.1 स्पीकर्स ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होगा। साउंड क्लैरिटी की जो मैं बात कर रहा हूँ शायद आप उसे महसूस भी ना करें इन स्पीकर्स को सुनते हुए। ये चीज़ किसी म्यूजिशियन को थोड़ी अच्छी ना लगे स्पीकर्स के बारे में। मैं भी एक म्यूजिशियन हूँ और मेरे ख्याल से ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है स्पीकर्स को लेके। तो मेरा फाइनल वर्डिक्ट है, अगर आप टाइट बजट पर हैं तो इससे अच्छा ऑप्शन आपको नहीं मिल सकता। अगर आप इस प्रोडक्ट को चेकआउट करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो यहीं ख़त्म होता है। ये था मेरी तरफ से एफएनडी के 2.1 स्पीकर्स A110 का रिव्यू और साउंड टेस्ट। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, इससे हमें बहुत हिम्मत मिलती है। अब आपसे मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।